बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के फजल और उसकी रहमतों के साथ आज का व्लॉग करते हैं जी स्टार्ट। तो बात कुछ यूँ है कि अभी मुझे जाना है स्टेशन। यहाँ से कुछ सामान आ रहा है पार्सल, तो अभी वो लेकर आना है, स्टेशन जाना है। और रेडी हो गया हूँ, अभी बस भाई रेडी हो रहे हैं, अभी चलते हैं फिर स्टेशन। बैग है, कुछ चीज़ें वो लेकर आते हैं। भाई का वेट कर रहा हूँ मैं बाहर खड़ा हूँ, बिल्कुल देखें भाई आ रहे हैं, बस वो रेडी हो रहे हैं, अभी फिर चलते हैं। अभी स्टेशन पे पहुंच गए हैं, तो भाई भी आ गए हैं, ट्रेन आ गई थी तो हम थोड़ा लेट हो गए हैं। तो अभी उनसे सामान लेना है, बैग है, कुछ पंजाब से सामान आया स्पेशल, साग भी है मेरा फेवरेट, तो वो लेने आए हैं। ये बड़े भाई हैं मेरे, ये भी साथ ही आए हैं, इनमें सामान ज़्यादा था इस वजह से अभी ले के चलते हैं। सफ़र सही गुजर गया था। नहीं चला, हाँ नहीं, ग्रीन लाइन में वैसे ज़्यादा पता नहीं चलता, ग्रीन लाइन में वैसे भी अच्छा सफ़र गुजरता है उधर, लोकल ट्रेन हो ना अच्छी सिनेमा की यार, कहीं रुका नहीं चले फिर सामान ले लिया, अभी चलते हैं। ये तो अभी सामान लेकर आ गए हैं वापस घर आया हूँ, तो ये ज़िद कर रहा है कि भाई मुझे चीज़ खिलौने चाहिए, खिलौने लेने थे। अभी ये लिया, और क्या लेना है अहमद, और क्या फौजी लेने? भाई ये मेरा बड़ा प्यारा बच्चा है, इसको मना नहीं कर सकते, तो अभी चीज़ें लेनी है अभी। जी तो अभी आ गए हैं खिलौने लेके घर, अभी बैठे हैं आके, और ये मेरा शहजादा खेल रहा है। ये स्पाइडरमैन लिया है और ये चूचू लिए हैं। क्या क्या लिया है अहमद बताओ आप, क्या लिया है, क्या नाम है इसका, क्या नाम है? स्पाइडरमैन, अच्छा। और वो चूचू भी लिए हैं, अच्छा। और ये टाइगर भी लिए, लायन भी लिए हैं, सब कुछ लिए। अच्छा ये तो देखो ना, हाय करो, अच्छा बोलो अल्लाह हाफिज। ये तो ये घड़ी दिखाना भूल गया था, ये भी लिए। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाल्लाह आपसे मिलेंगे कल। अल्लाह हाफिज।